हुआ? तुम्हें गुस्सा दिखानी आती है ना? ये चोट लग गई लला के, उसके लिली के भी यहाँ पर है। किसने काटा था बाबू हमारे को? किसने काटा? किसने काट दिया था? चोट लगी थी बाबू को, बाबू को चोट लगी थी है ना? खाना खा लो, अट्टी खा रहे अट्टी, अभी ले लो अट्टी खा लो बेटा मेरा। मैं थेरेपी कराने के लिए भी हमारे ना कंधा में चोट लगी है, फिर ज़्यादा परेशानी हो जाएगी ना, ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। खाना खा लो। खाना नहीं, देखो खाना नहीं देखना, देखना नहीं है, बस हमारा लाड़ प्यार चाहिए, हमारा चाहिए। अले ले ले।